morning, everyone. We all are students of M1 section of Holger Science College, Indore. And today we are going to explain you how to perform the experiment of determination of wavelengths of D1 and D2 lines of a sodium lamp. So, these are my group members. Good morning to your friends. I am Mayur Kumarli. Good morning, I am Manish. Good morning, friends. I am Kapil Kaka. Good morning, I am Lokesh Kaur. Good morning, friends. I am Kunika. Good morning, I am Kritika Patil. And I am Manish Sharma. Here, our object is to determine the wavelength of D1 and D2 lines of sodium lamp with the help of plane transmission grid. So, the apparatus we require our first sodium lamp. So, friends, here we are having a sodium lamp clamped on a clamp stain, and this lamp performs as a monochromatic light source in our experiment. We are to determine the wavelengths of D1 and D2 lines of this sodium lamp, which are 5.90 angstrom and 5.96 angstrom. So the friends, the question here arises that if a sodium light source is having two wavelengths, so why we call it a monochromatic light source? So the answer is that the difference between the wavelength of both the D lines is just only 6 angstrom, which is very smaller difference. And for the instruments of higher resolution than this value, this difference of 6 angstrom can be negligible. Second one is spectrometer. So friends, we are having a spectrometer, which is a scientific instrument. Here we will use the spectrometer to calculate the two. Here we will use the spectrometer in our experiment to calculate the two wavelengths. This spectrometer is divided in three parts, namely collimator, second prism table, and third telescope. So first of all, we will understand that what is a collimator. A collimator consists of two hollow cylindrical tubes which are attached with each other with the rake and pinion arrangement. Here it is a rake and pinion arrangement, and at the first end of this tube, we can find a slit here which can be opened and closed, which can be made wider or narrower. And on the second end of this tube, we are having an achromatic lens. An achromatic lens is used to bring the two wavelengths in same focal plane. And this part of spectrometer, namely collimator, is used to obtain the narrow beams of light. And here these lenses are used to make the light coming from source parallel. And the second part of our spectrometer is this prism table. We can see here that prism table, Maya. And the second part of our spectrometer is this prism table. Here we can see that there are concentric circles on this prism table. These concentric circles are used as reference circles to put our grating here. And now friends, don't think that if we are calling this table prism table, so we can only put prism here. We can put grating also here. What is telescope? Friends, in this experiment, we are using telescope to focus the light emerged from the grating. Or जैसे हम देख सकते हैं कि telescope भी बिल्कुल collimator के जैसे दो tubes से बना हुआ है, दो hollow cylindrical tubes से जो एक दूसरे से rack and pinion arrangement के थ्रू जुड़ी हुई है. And at the one end of telescope, an achromatic lens is used here, which is known as objective lens. और achromatic lens का function हम पहले ही इस video में बता चुके हैं. और telescope के दूसरी end पे, यानी कि eyepiece tube है, और वहाँ पर एक lens use करा गया. वो आईपीस लेंस है और हम आईपीस लेंस को अंदर बाहर मूव आउट एंड मूव इन कर सकते हैं. इस आईपीस लेंस में यहाँ पर एक क्रॉस वायर है, जो क्रॉस वायर हम जो सोडियम लैंप की जो D1 एंड D2 लाइंस आएगी उसकी वेवलेंथ मेजरमेंट में क्रॉस वायर पर वो लाइन सेट करेंगे. Our grating, actually our grating is this. This can be taken in and out, and it is our grating stand. Now what is grating? Grating is an arrangement of several parallel and equidistant slits of equal width. Ab grating banai kaise jati? Grating in ek plain optically glass per pointed diamonds ke through scratch kar banai jati hai, and the width of the slit is opaque and the distance between two consecutive slits is transparent. This works as slit in our experiment. The grating was discovered by scientist Fraunhofer, and the distance between two consecutive slits is known as the grating element of our grating. And for generally for any visible light range, the grating element to be used is 10 to the power minus 6 meter, that is 10,000 lines drawn per inch on this grating. So
सो फ्रेंड्स दिस इज कॉल्ड स्पिरिट लेवल. इसका जो यूज होता है हमारे डिवाइस को बैलेंस करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है. इसमें तीन ट्यूब्स होती हैं जिनके अंदर बबल्स होते हैं. हमारा काम ये होता है कि इन जो बबल्स है अगर ये बीच में आ जाते हैं तो हम ये मान लेते हैं कि हमारा जो डिवाइस है वो बैलेंस हो चुका है. तो हम इसे यहाँ पे रखेंगे और देखिए हमारे जो बबल्स है वो बीच में आ चुके हैं, सेंटर में आ चुके हैं. तो हम ये मान लेंगे कि हमारा जो डिवाइस है वो बैलेंस हो चुका है. Least count of spectrometer. It is the value of one division on main scale to the total number of division on vernier scale. This is the main scale and this is the vernier scale. Here are two vernier scales. This is V1 and this is V2. In this interval of main scale there are 20 division. In one interval there are 20 division and in one year scale there are total number of 30 division. Ho jayega main scale. So in one interval there is a difference of 10, so 10 is equals to 20 division and 1 division is equals to 10 by 20 means 1 by 2 degree. So the value of 1 division is half degree and we know that 1 degree is equals to 60 minutes. So 1 half degree will equals to 30 minutes. So 1 division has the value of 30 minutes. Then least count of spectrometer is value of 1 division on main scale. So the value of 1 division is 30 minutes and total number of division on 1 year scale is 30. So least count of the spectrometer will be 1 minute. Similarly, the least count of this spectrometer is 1 by 2 minute on which we are going to perform the experiment. Now I will explain an observation table. फर्स्ट हम देखेंगे स्पेक्ट्रम. हमको दो स्पेक्ट्रम के लिए निकालना है. जैसे कि हमको पता है स्पेक्ट्रम दो स्पेक्ट्रम है, एन इक्वल टू वन, ऑर्डर वन के लिए और ऑर्डर टू के लिए. जैसा कि हमको पता है हमारे जो एक्सपेरिमेंट है उसमें टू स्पेक्ट्रल लाइन्स होती है, डी वन और डी टू, जिसमें दो वर्नियर होते हैं वी वन और वी टू. तो हम देखते हैं हमारी ऑब्जर्वेशन टेबल में वी वन और वी टू. वी वन के लिए हम मेन स्केल रीडिंग लेंगे. फ्रेंड्स ये है हमारी ऑब्जर्वेशन टेबल. हमने आपको पहले ही इस वीडियो में बता दिया है कि वर्नियर V1 और V2 के लिए टेलीस्कोप के लेफ्ट एंड राइट साइड में हमें कैसे रीडिंग्स लेनी है. हमारी ऑब्जर्वेशन टेबल का पहला कॉलम है ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम जिसे हम N से डिनोट कर रहे हैं. हमने आपको बता दिया था कि हम दो ऑर्डर के लिए यहाँ के रीडिंग्स निकालेंगे, फर्स्ट ऑर्डर N इक्वल टू 1 के लिए और सेकेंड ऑर्डर N इक्वल टू 2 के लिए. हमारी सेकेंड कॉलम है नेम ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन. नेम ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन मतलब जो हम D1 और D2 लाइंस ऑफ सोडियम लैम्प के वेवलेंथ निकाल रहे हैं वही हमारी स्पेक्ट्रल लाइंस रहेगी. तो ऑर्डर n इक्वल टू 1 के लिए D1 D2 की वेवलेंथ निकलेगी और ऑर्डर n इक्वल टू 2 के लिए D1 D2 की वेवलेंथ निकलेगी. अब हमारा थर्ड कॉलम है वर्नियर नंबर. वर्नियर नंबर मतलब जैसे हमारे स्पेक्ट्रोमीटर में दो वर्नियर से V1 एंड V2, तो हम D2 की वेवलेंथ निकालने के लिए भी V1 V2 की रीडिंग लेंगे, D1 की वेवलेंथ निकालने के लिए भी V1 V2 की रीडिंग लेंगे. और ठीक ऐसे ही सेकेंड ऑर्डर में भी हम V1 V2 की रीडिंग दोनों ही D2 और D1 की वेवलेंथ निकालने में लेंगे. अब हमारी नेक्स्ट कॉलम आती है पोजिशन ऑफ टेलीस्कोप ऑन द लेफ्ट ऑफ द डायरेक्ट इमेज. यानी कि हमारा जो डायरेक्ट इमेज है उसके लेफ्ट पे हमें कहाँ पर, फर्स्ट केस में D1 D2 लाइंस मिलती है. जैसे ही हमें फर्स्ट केस में D1 D2 लाइन मिलेगी वो हमारा ऑर्डर n इक्वल टू 1 होगा और सेम एज इट इज हमें डायरेक्ट इमेज के राइट साइड में भी फर्स्ट केस में दो वेवलेंथ दिखेगी D1 D2 की, तो वो हमारा ऑर्डर n इक्वल टू 1 के लिए राइट साइड की रीडिंग्स होगी. अब हमारी रीडिंग्स कुछ इस प्रकार आई है कि ऑर्डर n इक्वल टू 1 के लिए D2 की वर्नियर V1 और V2 की रीडिंग, पहले हमने इन रीडिंग्स को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करा है, मेन स्केल रीडिंग, वर्नियर स्केल रीडिंग एंड टोटल रीडिंग. हमें पता है टोटल रीडिंग इक्वल टू होता है मेन स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग. और मेन स्केल रीडिंग हमने आपको निकालते पहले ही बता दिया है. अब देखते हैं कैसे निकालते हैं मेन स्केल रीडिंग. मेन स्केल के किस डिवीजन पे वर्नियर स्केल का जीरो कोइंसाइड करता है वो होती है हमारी मेन स्केल रीडिंग. तो D2 लाइन के लिए V1 में हमारी मेन स्केल रीडिंग आई है 187 डिग्री. और वर्नियर स्केल रीडिंग इस प्रकार से निकाली जाती है कि वर्नियर स्केल का अगर कोई सा भी डिवीजन मेन स्केल से के किसी भी डिवीजन से एकदम कोइंसाइड करता है तो वो होती है हमारी वर्नियर स्केल रीडिंग. तो हमारी वर्नियर स्केल रीडिंग यहाँ पर 5/2 मिनट आई है और टोटल रीडिंग होती है हमारी मेन स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग. ऐसे हमारी टोटल रीडिंग आ गई है 187 डिग्री 5/2 मिनट. और ठीक इसी तरह से हमने पूरी रीडिंग्स निकाल ली है. ये फ्रेंड्स आप ये रीडिंग्स आप खुद भी एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके निकाल सकते हैं. अब हमारा नेक्स्ट कॉलम आता है 2 थीटा. 2 थीटा होता है x-y. x मतलब है हमारा
पोजिशन ऑफ टेलीस्कोप ऑन द लेफ्ट ऑफ डायरेक्ट इमेज की टोटल रीडिंग यहाँ पर हमारी एक्स होगी और पोजिशन ऑफ टेलीस्कोप ऑन द राइट ऑफ द डायरेक्ट इमेज की टोटल रीडिंग हमारी y होगी। तो हम अब x माइनस वाई से 2 थीटा निकालेंगे। हमने यहाँ पर डायरेक्ट 2 थीटा का मीन निकाल लिया है, तो हमारा 2 थीटा का मीन आ रहा है, हमारे 2 थीटा का मीन आया है 37.0209 डिग्री, 34.2457 डिग्री और एज इट इज ये सारे मीन हमने निकाले हैं। अब हमें थीटा निकालना है। हमारा मेन ऑब्जेक्ट इस ऑब्जर्वेशन टेबल को बनाने का था कि हमें थीटा निकालना है। अब थीटा कैसे निकलेगा, ये जो 2 थीटा है उसको हम 2 से डिवाइड कर देंगे, तो ऐसे हमारा थीटा आ गया 17.0104 डिग्री, 17.1229 डिग्री, 35.523 डिग्री, 35.619 डिग्री। ऐसे ही अब आप लोग उन थीटा का भी मीन निकाल सकते हैं। एन इक्वल टू 1 के लिए थीटा का मीन निकलेगा और एन इक्वल टू 2 के लिए थीटा का मीन निकलेगा। अब आप कैलकुलेशन देखें, इस पूरे एक्सपेरिमेंट में हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, एन लैम्डा इक्वल टू ई साइन थीटा, वेर एन इज द ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम, लैम्डा इज द वेवलेंथ ऑफ द स्पेक्ट्रल लाइन, ई इज द ग्रेटिंग एलिमेंट एंड साइन थीटा, थीटा वही जो भी हमने ऑब्जर्वेशन टेबल से निकाला। हम जो ग्रेटिंग इस एक्सपेरिमेंट में यूज कर रहे हैं उसके लिए ई इक्वल टू होगा 2.54 अपॉन एन, जहां पर एन की वैल्यू होगी 15,000 लाइन्स, यानी जो ग्रेटिंग हमने यूज करी है उसका ग्रेटिंग एलिमेंट उस अब आप यहाँ हमारी कैलकुलेशंस देखिए। पहले हमने n इक्वल टू 1 के लिए निकाला है, लैम्डा इज इक्वल टू 2.54 इंटू साइन थीटा अपॉन n, यहाँ पर हमारा स्मॉल n 1 हो जाएगा क्योंकि हमारा ये ऑर्डर 1 है। इस कैलकुलेशन के थ्रू हमारी वेवलेंथ आई है d2 एंड d1 लाइन की, d2 लाइन की वेवलेंथ आई है लैम्डा 1 इज इक्वल टू 4953.8 एंगस्ट्रॉम और लैम्डा 2 आई है 4985.54 एंगस्ट्रॉम। सेम एज इट इज हमने n इक्वल टू 2 के लिए भी वेवलेंथ निकाली। अब यहाँ हमारा फॉर्मूला हो जाएगा लैम्डा इज इक्वल टू 1/2 इंटू 2.54 इंटू साइन थीटा डिवाइडेड बाय एन। यहाँ पर 1/2 से मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारा फॉर्मूला में आगे 1/n है और यहाँ पर n हमारा n इज इक्वल टू 2 है क्योंकि सेकेंड ऑर्डर के लिए हम कैलकुलेशंस कर रहे हैं, तो यहाँ पर n की वैल्यू हम यहाँ पर 2 रखेंगे। इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करने के बाद हमारी वेवलेंथ ऑफ d2 लाइन लैम्डा 1 डैश आई है 4919.38 एंगस्ट्रॉम एंड वेवलेंथ ऑफ d1 लाइन लैम्डा 2 डैश आई है 4930.9 एंगस्ट्रॉम। फ्रेंड्स अब हमें हमारे फाइनल रिजल्ट्स के बारे में पता चल गया, लेकिन अब हम देखेंगे कि हमारे रिजल्ट में कितनी गलती है या कितनी परसेंटेज एरर है। तो हमें परसेंटेज एरर का फॉर्मूला पता है, स्टैंडर्ड वैल्यू माइनस एक्सपेरिमेंटल वैल्यू अपॉन स्टैंडर्ड वैल्यू, और ये पूरा हमारी वैल्यू आएगी मोड के अंदर इंटू 100। तो अब आप इस टेबल से देखिए हमारी d1 की वेवलेंथ आ रही है ऑब्जर्व वैल्यू या एक्सपेरिमेंटल वैल्यू पर 4958.22 और स्टैंडर्ड वैल्यू है 5896 एंगस्ट्रॉम। तो हमने इन दोनों वैल्यूज को फॉर्मूले में रखकर हमारी d1 के लिए जो वेवलेंथ निकली उसकी परसेंटेज एरर निकाली है, जो हमारी आएगी 15.9%। कैसे स्टैंडर्ड वैल्यू हो जाएगी मॉड के अंदर 5896 माइनस 4958.22 डिवाइडेड बाय 5896 इंटू 100, तो हमारी परसेंटेज एरर आ रही है 15.9%। सेम एज इट इज d2 के लिए हमने जो वेवलेंथ एक्सपेरिमेंट से निकाली है उसमें हमारी परसेंटेज एरर आ रही है 16.18%। फ्रेंड्स ये परसेंटेज एरर बहुत कम है क्योंकि हमारे पास क्या होता है, व्हाइट लाइट कभी हमारे एक्सपेरिमेंट में आ जाती है तो हमें स्पेक्ट्रम दिखता है, इसलिए हम रीडिंग सही से नहीं ले पाते हैं। कभी हमारे स्पेक्ट्रोमीटर के स्क्रूज ढीले होते हैं, इस कारण हमारी रीडिंग्स थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है। इसलिए 15.9 एंड 16.18 परसेंटेज एरर के साथ हमारा जो रिजल्ट है वो एक्सेप्टेबल रिजल्ट है। तो फ्रेंड्स अब हम जानेंगे इस एक्सपेरिमेंट को करते समय हमें किन किन प्रिकॉशंस का ध्यान रखना चाहिए। करो लास्ट में आपको यह भी हमने बता दिया है कि इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करते टाइम हमें किन किन प्रिकॉशंस का
व्हाइट लाइट नहीं आई, क्योंकि अगर व्हाइट लाइट आएगी तो हमें टेलीस्कोप में स्पेक्ट्रम दिखेगा, जिसके कारण हम हमारे रीडिंग सही से नहीं कर पाएंगे। और ये जो ग्रेटिंग है, हमें इसको ग्रेटिंग को कभी भी हाथ से टच नहीं करना है। हाथ से टच करेंगे तो हमारे फिंगरप्रिंट्स के निशान इस पर आ जाएंगे और इसके स्क्रैचेस भी खराब होने के चांसेस।